बदबू को इंग्लिश में स्टेंच कहते हैं। खुशबू को इंग्लिश में अरोमा कहते हैं। मैल को इंग्लिश में स्कम कहते हैं। झाग को इंग्लिश में फोम कहते हैं। गड्ढा को इंग्लिश में पिट कहते हैं। कीचड़ को इंग्लिश में मड कहते हैं। गोबर को इंग्लिश में डंग कहते हैं। गंदा को इंग्लिश में फिल्थी कहते हैं। नकल करना को अंग्रेजी में इमिटेट कहते हैं। बहाना बनाना को अंग्रेजी में प्रिटेंड कहते हैं। शर्माना को अंग्रेजी में ब्लश कहते हैं। मनाना को अंग्रेजी में परसुएड कहते हैं। माफ करना को अंग्रेजी में फॉरगिव कहते हैं। सूंघना को अंग्रेजी में स्निफ कहते हैं। इत्तेफाक को अंग्रेजी में कोइंसिडेंस कहते हैं। जीरा को अंग्रेजी में क्यूमिन कहते हैं। सुपारी को अंग्रेजी में बीटल नट कहते हैं। सेंधा नमक को अंग्रेजी में रॉक सॉल्ट कहते हैं। अजवाइन को अंग्रेजी में कैरावे कहते हैं। दालचीनी को अंग्रेजी में सिनेमन कहते हैं। इमली को अंग्रेजी में टैमरिन कहते हैं। लौंग को अंग्रेजी में क्लोव्स कहते हैं। जायफल को अंग्रेजी में नटमैग कहते हैं। मोटा सांड को इंग्लिश में फैट एस कहते हैं। हरामी को इंग्लिश में बास्टर्ड कहते हैं। घमंडी को इंग्लिश में एरोगेंट कहते हैं। कमीना या कमीनी को इंग्लिश में कनिंग कहते हैं। फट्टू कहीका को इंग्लिश में टिमिड कहते हैं। छिछोरा को इंग्लिश में फ्रिवलस कहते हैं। गंवार आदमी को इंग्लिश में योकल कहते हैं। इस सिंबल का मतलब कॉल मी होता है। इस सिंबल का मतलब विक्ट्री होता है। इस सिंबल का मतलब लूजर होता है। इस सिंबल का मतलब गुड लक होता है। इस सिंबल का मतलब हर्ट्स अ लॉट होता है। इस सिंबल का मतलब आई वॉन्ट टू टॉक होता है। इस सिंबल का मतलब केयर होता है। साली और भाभी दोनों को अंग्रेजी में सिस्टर इन लॉ कहते हैं। साला देवर और जेठ तीनों को अंग्रेजी में ब्रदर इन लॉ कहते हैं। भाई बहन को अंग्रेजी में सिबलिंग्स कहते हैं। पति पत्नी को अंग्रेजी में स्पाउस कहते हैं। दादा और नाना दोनों को अंग्रेजी में ग्रैंडफादर कहते हैं। दादी और नानी दोनों को अंग्रेजी में ग्रैंडमदर कहते हैं।